दोस्तों नमस्कार, डी फार्मासिस्ट चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे हम टोरेक्स कफ सिरप के बारे में। जानेंगे इसका इस्तेमाल आप किस प्रकार से कर सकते हैं, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं, यूज करने का तरीका क्या होता है और किन किन समस्याओं में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो संपूर्ण जानकारी टोरेक्स सिरप के बारे में जानने के लिए आप वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों टोरेक्स सिरप टर्ग फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड का यहाँ प्रोडक्ट है। टोरेक्स सिरप के कंपोजिशन की बात करें तो इसमें डाइफेनिहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड 12.5 mg पर 5 ml, टर्पिन हाइड्रेट 7.5 mg पर 5 ml, अमोनियम क्लोराइड 125 mg पर 5 ml। वही सोडियम सिट्रेट की बात करें तो यहाँ 55 mg पर 5 ml की स्ट्रेंथ में होता है। यानी 5 ml आप टोरेक्स सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो इतनी मात्रा में ये कंटेंट उसमें अवेलेबल होते हैं। आइए अब जानते हैं कि टोरेक्स सिरप का इस्तेमाल आप किन किन समस्याओं में कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल आप खांसी में कर सकते हैं, यानी बलगम वाली खांसी यदि चलती है तो आप उसमें इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ ही बंद नाक, गले में दर्द या जलन, साथ ही आंखों में पानी आना, छींके बहुत ज़्यादा आना, इसके साथ में यदि नाक बहने की समस्या हो तो उसमें भी आप टोरेक्स सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। अस्थमा की यदि समस्या हो तो उसमें भी यह सिरप लाभदायक है। टोरेक्स सिरप नाक, गले और फेफड़ों में जमे कफ को पतला करके यहाँ बाहर निकाल देता है, जिससे कि सांस लेने में राहत मिलती है और इन सभी समस्याओं में आराम मिल जाता है। आइए जानते हैं कि अब टोरेक्स सिरप किस प्रकार से काम करता है। टोरेक्स सिरप के अंदर 4 दवाइयों का कॉम्बिनेशन है। डाइफेनिहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड की बात करें तो यहाँ एक एंटी एलर्जिक ड्रग है जो एलर्जी के लक्षणों जैसे कि नाक बहना, आंखों से पानी गिरना, छींके आना ऐसी स्थिति में राहत पहुँचाता है। साथ ही दोस्तों इसमें टेरपिन हाइड्रेट के साथ में अमोनियम क्लोराइड दोनों ही ड्रग एक्सपेक्टोरेंट का काम करते हैं, यानी ये दोनों ही ड्रग जो कफ की चिपचिपाहट रहती है उसको समाप्त कर देते हैं, जिससे कि वो बाहर निकल जाता है। वही सोडियम साइट्रेट की बात करें तो यहाँ म्यूकोलेक्टिक है जो म्यूकस को पतला कर देता है। इस प्रकार ये दवाइयाँ मिलकर खांसी में आराम देती है। आइए दोस्तों अब टोरेक्स सिरप का डोज जान लेते हैं। दोस्तों इसे आप खाने के पहले और खाने के बाद दोनों ही समय इस्तेमाल कर सकते हैं। एडल्ट के लिए इसका डोज की बात करें तो आप 10 ml टोरेक्स सिरप का इस्तेमाल दिन में 3 बार कर सकते हैं। यदि सामान्य समस्या हो तो आप इसे सुबह शाम लें। साथ ही डॉक्टर इसका डोज में कुछ चेंजेस भी कर सकते हैं। डोज के बाद दोस्तों कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट जान लेते हैं। यदि इसके सामान्य साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो उसमें मिचली आना, उल्टी होना, पेट दर्द की समस्या रह सकती है, नींद भी इसकी वजह से आ सकती है, इसमें चक्कर आ सकते हैं या एलर्जिक रिएक्शन हो सकते हैं जिससे स्किन पर रेडनेस हो सकती है या खुजली चलने लग सकती है। इस प्रकार के साइड इफ़ेक्ट हो तो आप इसे लेना बंद करें और अपने डॉक्टर से मिलें। तो इस प्रकार दोस्तों ये थी जानकारी टोरेक्स कफ सिरप के बारे में। यदि आप इस सिरप का इस्तेमाल करें तो उसमें डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें।